गर्मी के आतंक से तंग होकर भूखड़ मोटू एक बड़े रोड रोलर से बर्फ को पीस पीस कर चूरा बनाता है और चूरे का एक बहुत बड़ा स्नोमैन बनाकर उसके अंदर घुस जाता है। लेकिन अधिक गर्मी होने के कारण स्नोमैन पिघलकर पानी पानी हो जाता है। ये देखकर मोटू को बहुत गुस्सा आता है और तोड़ फोड़ करने लगता है। लेकिन मोटू का बंदर मोटू के लिए एक खास बर्फ वाला रॉकेट ले आता है और उसमें नाइट्रोजन गैस को भरकर आसमान में छोड़ देता है और फिर सामान में बड़ा धमाका होता है और नीचे बर्फबारी शुरू हो जाती है। मोटू अब बहुत खुश होता है और मजे में बर्फ ठूस ठूस कर खाने लगता है। लेकिन बंदर रोता है क्योंकि किसी ने लाइक